आज मुक्कू को हो गया है जुकाम खांसी, तो हम उसके लिए बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं मुक्कू? तेल मसाज के लिए। इसमें मेथी, अजवाइन और लहसुन, सारी चीज़ों को लाल होने तक पकाएंगे और फिर इससे मुक्कू की मालिश करेंगे। फिर मुक्कू की नाक भी बंद नहीं होगी और मुक्कू ठीक भी हो जाएगा। खाना नहीं बेटा, ये